छोटे छोटे बच्चे हैं, माँ बाप बड़ा परेशान है, एंटीबायोटिक दे रहे हैं, पंप दे रहे हैं, नेबुलाइजर दे रहे हैं, ले लेके अस्पताल भागते हैं। उन बच्चों को आप क्या कर सकते हैं, एक पान का पत्ता लिया, उसमें एरंड का तेल लगाया, पत्ते को तवे पे ऐसे सेक लिया, जैसे हम कच्ची पक्की रोटी सेकते हैं ना,